बीबीसी और डान के ऊपर दोनों पे खबर आ चुकी है इस वक्त। आठ फरवरी को पाकिस्तान ने जम के वोट किया, लेकिन फाउंडर हाफिज सो आर्मी ने ग्यारह साल के लिए जेल भेजा है उसका बेटा खड़ा था के पे तमाचा है जो आप ड्रामा करते हैं और आज से नहीं कर रहे हैं आ, ये जो इलेक्शन जो इलेक्शन इलेक्शन आप खेलते हैं हर कुछ सालों के बाद आधा आधा तो आदा तो टाइम शर्मिंदगी एक अमेरिका एक ने साजिश इंडिया इंडिया तो रोटी खिलाते हैं इंडिया को अच्छा नहीं इंडिया देखे ना वहाँ पे भी तो डेमोक्रेसी है जमहूरियत है उधर कुछ नहीं उधर उधर पता है सौ करोड़ आवाम है एक अरब चालीस करोड़ इन्हें पता था सबसे ज्यादा यूथ सामने खड़ी है और इन्हें पता है कि यूथों को इंग्लिश और मैथ पढ़ाए बगैर अगली सेंचुरी में एंटर हर को जो है वो भी, करना है, भी करना है इसका बहुत नुकसान हुआ है पाकिस्तान जज्बे का क्या करना है मुल्क डूब रहे। आप घरों में बैठ जाए इंडिया हंस रहा है कि पाकिस्तान में इलेक्शन के नाम लोगों का हक चोरी हो रहा है भाई पूरा दुनिया हंस रहे है खाली इंडिया नहीं हंस रहे पूरा दुनिया हंस रहे मेरे मुर्शद के दो बच्चे भी जो है उन्होंने भी पीटीआई को लंदन से ज्वाइन किया है लंदन से फरमाई वो, वो जिहाद करने के लिए पाकिस्तान नहीं आए सौ करोड़ से भी सौ करोड़ से भी ज्यादा है उधर रोलो रोल पड़ा उधर तो डेमोक्रेसी चल रही है तो कोई चाहिए मेरा हो गया कोई कहता है मेरा हो गया कोई कहता पैसे दूसरी दुनिया से एड्स लेने के लिए एक जो आपने हाइबर सिस्टम क्रिएट किया है ये एक सारे दुनिया को है। सारा माल करके ले जाता है फिर होते नेशनल पार्लियामेंट और एक कमजोर नेशनल गवर्नमेंट अगर बनती है तो उसका फायदा तो जाहिर है कि फिर जर्नैलों को ही होगा और तो किसी को नहीं होगा मेरा भाई उसमें ट्रेनिंग करके आया क्या बात कर रहे हो हाँ जी मेरा छोटा में जी सारी दुनिया হাফিজ সাইদ যে ভেতরে তাদের হাঙ্গামা খাড়া করেছে না যার করে পাকিস্তানের সেনাবাহিনী তাকে ধরে আবারও এগারো বছরের জন্য জেলের ভেতরে রেখে দিয়েছে এটাকে দেখে তার লাভাররা বিশেষ করে যারা তাকে অনেক ভালোবাসে তারা অনেক কষ্ট পাচ্ছে এমনকি এক শ্রেণীর মানুষ আছে যারা ওনার সাথে মিল খায় তারা তো সম্পূর্ণ কাঁদছে তো অপরদিকে ওই ঘরের ভেতরে মানুষ আছে তারা অনেক খুশি আর কিছু মানুষের কষ্ট এই কারণে পাচ্ছে কেননা পাকিস্তানের ঘরের ভেতরে এক হাজারটি মাদ্রাসাকে তৈরি করেছিল যেখানে নিজেই একরকম উনি সন্ত্রাসী তার উপর আবার ভাবুন হাজারটা মাদ্রাসাতে যে সমস্ত ছাত্রগুলো পড়তে যাবে মানে ওদের প্রোডাক্ট গ্রহণকারী গুলো যখন পড়বে তারা হাফেজ সাইদের নাম নেবে না তো নাম নেবে কিন্তু এই হাফেজ আবার এগারো বছর জন্য তাকে পাকিস্তানি সেনা জেলের ভেতরে ভরে দেয় আর যে সমস্ত পাকিস্তানি গুলো তাকে অনেক অনেক চাইতো তারা তো কান্নাকাটি করছে তো বন্ধুরা পুরো ভিডিওটা দেখে নিন না চ্যানেলটিতে নতুন হলে কেউ সাবস্ক্রাইব করতে ভুলবেন না चोर ठीक है। आई ये करना चाहिए ये, ये तो सारा दो नंबर ये सारा दो नंबर ही जो रात का चल रहा है किसको किस क्या पता है रिजल्ट रात को दो बजे ग्यारह बजे तक हाँ, ये भी देखे सोचने वाली बात है ना? दो दिन हो गया अभी तक रिजल्ट ग्यारह बजे तक इमरान का है सुबह सुबह इमरान सुबह नवाज शरीफ का है ठीक है नहीं इमरान खान ये कह रहे हैं उन्होंने जो उन्हों सा आर्टिफिशियल बारह बजे तक किसका था इमरान खान का था ना सारा रिजल्ट इमरान खान का था ठीक है तो सुबह दो बजे उसका रिजल्ट चेंज हो गया अच्छा अभी भी जो आजाद उम्मीदवार है वो नून लीग ऐसी ऊपर है लीग ऐसी ऊपर है सत्तानवे सौ सीटें इमरान खान की आजाद लेकिन इन्होंने पैसा खर्च करके ले लिया ये अंकल जी मुझे बताएं आप थोड़ा सा मुझे लगता है सियासत को जानते हैं उन्नीस सौ इकहत्तर में भी यही सिचुएशन थी मुजीबुर रहमान कहता था कि मेरी दो पार्टियां चल रही थी तीसरा बीच में आए इनको इनको आग लगी हुई है हाँ। चोरों को ये आग इन्हें लगी है या पाकिस्तान को लग रही है सिर्फ पाकिस्तान को लगी है टोटल पाकिस्तान दुनिया नहीं हंसती दुनिया हंस रही है दुनिया सारा हंस रहा है सारा मुल्क ही हस रहा है ठीक है और फिर हम फिर हम ये कह देते हैं की भाई इंडिया ने साजिश कर दी अमेरिका ने साजिश कर दी तो ये रोटी खिलाते हैं इंडिया को अच्छा तो और नहीं इंडिया देखे ना वहाँ पे भी तो डेमोक्रेसी है जमहूरियत है, है? उधर कुछ हुआ है नहीं उधर उधर पता है उदर, कितनी सौ करोड़ आवाम है एक अरब चालीस करोड़ हाँ, हाँ, सौ करोड़ से भी सौ करोड़ से भी ज्यादा है उधर रोलो रोल पड़े उधर तो डेमोक्रेसी चल रही जाए तो सारे है कोई कहता है मेरा हो गया कोई कहता है मेरा हो गया कोई कहता है मेरा हो गया ऐसी सिचुएशन में मजाक हमारा बनता है इनका बनता है मजाक हम लोग जाते हैं ये लोग गरीब लोग करे

आ, ये जो इलेक्शन जो इलेक्शन इलेक्शन आप खेलते हैं हर कुछ सालों के बाद आधा तो आधा टाइम तो आपको फौजियों ने रूल किया आपको जो कि एक शर्मिंदगी मैं समझता हूं लेकिन जो आधा टाइम आपने रूल किया वहां पे आज तक फिर इलेक्शन नहीं हुए आप ड्रामा इलेक्शन इलेक्शन करते हैं मैं बल्कि समझता हूं कि आप इलेक्शन इलेक्शन का ड्रामा भी करते हैं प्रेसलर तरमीम और इस तरह की जो यहाँ पे अमेरिका से पैसे और दूसरी दुनिया से एड्स लेने के लिए एक जो आपने हाइबर सिस्टम क्रिएट किया है ये एक सारी दुनिया को पता है और सबसे बड़ी बात यह है कि आपके पाकिस्तान के अंदर तो इस वक्त मीडिया ने बहुत अरसा पहले ही लगा दी थी खबरें अगला वजी नवाज शरीफ लेकिन मैं एक बात पे हैरान हूं कि इंटरनेशनल मीडिया ने आपके इलेक्शन की धजियां बड़े देर से उड़ा रहे थे वाशिंगटन डीसी में शैम इलेक्शन के नाम से आपके इलेक्शन को कहा जा रहा था आपकी डेमोक्रेसी का मजाक उड़ाया जा रहा था मुसलसल आप ड्रामा भी करते हैं ढंग से नहीं करते ये अफसोस के साथ ये कहूंगा लेकिन ये देखें बदकिस्मती है मुल्क की की जो ये एक्सरसाइज आपने इसके बाद आप एक और एक एक और क्राइसिस क्राइसिस से निकल के यू आर गोइंग अब आपका दूसरा क्राइसिस है दूसरी किस्त है लूटमार का बाजार शुरू होगा करप्शन की नई दास्तानें बनेंगी हाँ ये बात जरूर है कि कई क्योंकि मैंने आपको बताया है कि इस, इस जो आप कल आपने एक्सरसाइज की है इससे एक नई चीज होगी इकॉनमी का नाम होता है सर्कुलेशन ऑफ वेल्थ वो जो करप्शन का पैसा है वो कुछ हाथ बदलेंगे कई नए करोड़पति बनेंगे कई उनमें वकील भाई होंगे जिनको नए टिकट मिले थे इंडिपेंडेंट कई तो वो अमीर हो जाएंगे कई क्योंकि जिसको टिकट देते थे उठा लिया जाता था कई लोग दलेर थे है। चोरे पीटीआई ये कहना चाहिए ये तो सारा दो नंबर ये सारा दो नंबर ही जो रात का चल रहा है तो किसको क्या पता है रिजल्ट रात को दो बजे ग्यारह बजे तक ये भी देखे सोचने में ग्यारह दिन हो गए अभी तक रिजल्ट ग्यारह बजे तक इमरान का है सुबह सुबह इमरान सुबह नवाज शरीफ का है ठीक है नहीं इमरान खान ये कह रहे हैं उन्होंने जो उन्हों आर्टिफिशियल बारह बजे तक किसका था इमरान खान का था ना सारा रिजल्ट इमरान खान का था ठीक है तो सुबह दो बजे उसका रिजल्ट चेंज हो गया अच्छा अभी भी जो आजाद उम्मीदवार है वो नून लीग ऐसी ऊपर है नीग ऐसी ऊपर है नौ सीटें इमरान खान